नमस्कार, कृष्णा मोबाइल रिपेयर। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। देखिए पूरा वीडियो। ये ब्लूटूथ कनेक्ट है स्पीकर। इसमें आप मेमोरी भी बजा सकते हैं। और इसकी ये पिन यहाँ से निकल गई है, ख़राब हो गई है थोड़ी। तो क्या है, अपने को इसको चालू करने का है। यही पिन है इसकी पुरानी वाली, वही इसमें फिट करेंगे और चालू करेंगे। इसको पूरा वीडियो देखिए। आप पूरा वीडियो में आपको समझ में आएंगे किस तरह से मैं ये फिटिंग करता हूँ। ओके गाइस, कृष्णा मोबाइल रिपेयर। देखिए ये पूरा प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। ओके गाइस, देखिए गाइस पूरा वीडियो। आपके पूरी समझ में आएंगे इसमें किस तरह से ये मैं फिटिंग करता हूँ। वीडियो को एंड तक देखिए तो समझ में आएंगे कि मैं किस तरह से ये सब काम करता हूँ। ओके गाइस, देखिए थोड़ा जूम करके आपको सही से दिखा रहा हूँ। आप इसी रेव अच्छी तरह से करो, क्योंकि ये वापस निकल न जाएगा। इसके लिए ये अब मैंने थोड़ा सोल्डर से अच्छे से सोल्डर किया है। आप भी थोड़ा कोई भी है तो आप भी रिपेयर कर सकते हैं इसको। तो सोल्डर अच्छा सा होना चाहिए, क्योंकि 1-2 दिन में वापस निकल न जाएगा। इसके लिए तो सोल्डर अच्छे से करेंगे तो निकलने का चांस नहीं है इसमें। देखो मैंने ये सोल्डर एकदम भरपूर सही से कर दिया है। देखो गाइस, अभी इसको चालू करते हैं, चेक करते हैं ये चालू हो गया कि नहीं हुआ अपना पिन। देखो अभी भी थोड़ा कुछ प्रॉब्लम है, ठीक से नहीं हुआ है फिटिंग। फिर भी देखते हैं।
Welcome to KDM Music World. Bluetooth device is ready to connect. देखो गाइस, Play battery and car. हो गया, चालू हो गया। Music World. Bluetooth device is ready to connect. Bluetooth mode. देखो, ये चार्ज भी हो गया। देखो चार्ज भी कर रहा है, शो भी कर रहा है। ओके, धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कृष्णा मोबाइल रिपेयर। धन्यवाद, आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आभार। ओके गाइस, देखिए ये लाइट भी आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए जूम करके, ये देखो चार्जिंग शो कर रहा है। देख लीजिए गाइस, देख लीजिए ये लाल वाली बत्ती ये जल रही है। ओके गाइस, ये अपना काम सक्सेस हो गया। ये चार्जिंग भी हो रही है। ओके, धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कृष्णा मोबाइल रिपेयर। ओके।